हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल गुरु एंजल टॉयज़ में। जिसने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं और भी अच्छी वीडियो लेकर आप सबके पास आ सकूँ। आज हम जा रहे हैं पिकनिक पर। लेकिन इसमें तो पहले से ही ये क्या यार ये क्या है? वाओ, ये तो रेड कलर में। रेड कलर में फायर इंजन है। वाओ, चलो इसे भी वहाँ पे रखते हैं। गाइस, अरे ये देखिए गाइस, ये क्या है? हेलीकॉप्टर ब्लू कलर का। साफ वाओ, मोटरसाइकिल वाइट कलर में। वाओ, कितना सुंदर है। मेरे हाथों से बहुत सारी गाड़ियां हैं। ये देखो गाइस, ये मुझे यहाँ पर क्या मिला? वाओ, ब्रांड न्यू कार, कितनी सारी। वाओ, कितने कलर में है? पिंक, येलो, ग्रीन, ब्लू, येलो एंड रेड। वाओ, कितनी सारी। चार में चल तू जा, अदर अदर अदर
ਤਾਂ ਜੰਗਲ ਤੋਂ ਸੱਪ ਕੱਢ, ਸੱਪ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਸੱਪ ਦੀ। ਇੱਥੇ ਚਲਾ ਚਲਾ। हाँ ओ सो गाइस हेलीकॉप्टर है, हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर अब हमें हरिया हरिया हेलीकॉप्टर लैंड फौजियां वाला फौजियां वो पे आई वो पढ़ के लिया फौजियां ने वीडियो बात है फौजी वाला बंद है फौज